तो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। एक और मैं वीडियो आपके लेके आ चुका हूँ, जो कि भाई पार्ट 1 में मैंने आपको बताया थी कैसे आप जो बैक लाइट होती है उसको फिटिंग कर सकते हैं। आज मैं आपको लिए पार्ट 2 लेके आया हूँ, जो कि आपको पूरे फुल रिस्टोरेशन बता देता हूँ कैसे हमने इसकी। जो देखो भाई, पेंट की क्वालिटी चेक करो, हमने पूरी गाड़ी को पेंट किया है भाई। आप चेक कर सकते हो, क्वालिटी एक नंबर भाई। जो देखो, देख सकते हो आप, देख ही सकते हो कि कैसे है। पेंट की क्वालिटी चेक करो गाइस यार, एक नंबर लग रही है यार स्कूटी भाई। फुल रिपेयर किया है हमने भाई। और ये फाइनल पार्ट भाई, चेक कर सकते हो आप।